स्थिरस्तुनः स्वस्तिर्मानुषेभ्यः ऊर्ध्वं जिगातु भेषजम् शन्नो अस्तिद्विपदे संचतुष्पदे ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः कल्याणानां निधानं कलिमलमथनं पावनं पावनानां पाधेयं यन्मुमुक्षोः सपदि परपदप्राप्तये प्रस्थितस्य विश्रामस्थानमेकं कविवरवचसां जीवनं सज्जनानां बीजं धर्मद्रुमस्य प्रभवतु सततम् भूतये राम नाम काषायं यज्ञसूत्रं शुचिवपुषि तथा चोर्ध्वपुण्ड्रं च भाली यस्यास्ते दक्षहस्ते कलिकुमतिगिरीन्द्रेन्द्रवज्रं त्रिदण्डम् संसाराग्निप्रशान्त्यै भृतजलममलम् दारुपात्रं पवित्रं श्रीविश्वक्सेन सूरेः पदकमलयुगं श्रेयसे संश्रयामि काषायाम्बरदण्डमण्डितकरं लक्ष्मीशपूजारतं वेदान्तद्वयपारगं श्रितनिधिं वादीभसिंहायितम् विश्वक्सेन यतीन्द्रदेशिकमुनिं श्रीरामकृष्णाङ्घ्रिपं नत्वा नौमि निजं गुरुं यतिवरम् श्रीरामनारायणम् जन्माद्यस्य यतोऽन्वयादितरतश्चार्थेष्वभिज्ञस्वरा तेने ब्रह्महृदाय आदिकवये मुह्यन्ति यत्सूरयः तेजो वारिमृदां यथा विनिमयो
yatratra sargo mrisha dhamna svena sada nirasta kuhakam satyam param dhimahi. Jita kaita votra paramo nirmatsaranam satam vidyam vastavamatra vastu shivadam tapatrayon mulanam. Shrimad Bhagavate Mahamuni Krite Kim Vaparairishwarah Sadyo Hridya Varudhyate Trakritibhihi Shushru Shubhistat Kshana Nigama kalpa taror galitam phalam sukamukha damrita drava sanjutam pibata bhagavatam rasamalayam muraho rasika bhuvibhavuka yam prabrajantam anupetam apetakrityam dvaipayano virahakataraya juhava putreti tanmayataya taravobhineduhu tam sarvabhuta hridayam Muni Manatosmi. Tam Sarvabhuta Hridayam Muni Manatosmi. Shriman Narayana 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 Shriman Narayana Narayana Lakshmi Narayana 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 Lakshmi Narayana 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 Baut gai thori rahi Narayan yavche kalachiraya chugarahi nishidin ayukhet shreman Narayan Narayan अब हरि है मैं नाही प्रेम गली अति सांकरी तामे द्वेन समाय श्रीमन नारायण नारायण संत के हैं पिता संत ईश की पूत जग में संत जो होत नहीं तो ईश होत बेपूत श्रीमन नारायण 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 श्रीमन नारायण लक्ष्मी नारायण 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 लक्ष्मी नारायण
વાર કહીએ, આગ લગે આકાશ મે બરસન લગે અંગા, સંતન હોતે જગત મે તો જલ મરતા સંસાર, શ્રીમન એક રામ ઘન શ્યામ હિત ચાતક તુલસીદાસ, શ્રીમન નારાયણ નારાયણ નારાયણ, લક્ષ્મી નારાયણ નારાયણ નારાયણ. આલી મૈને યહ સુની પહ ફાટદ પિય ગૌન, પહ મેહી અમે હો પહલે ફાટ કોણ, શ્રીમન નારાયણ નારાયણ નારાયણ, લક્ષ્મી નારાયણ નારાયણ નારાયણ. બધ્યો બધિક પર પુણ્ય જલ ઉચકી ઉઠાઈ ચોંચ, તુલસી ચાતક પીત પટ મૃત્યો લગ્યો ન ખોંચ, શ્રીમન નારાયણ નારાયણ નારાયણ, લક્ષ્મી નારાયણ નારાયણ નારાયણ. આપ કહેંગે કે યે ક્યા સ્વામીજી ને સુનાયા, બધ્યો બધિક પર્યો પુણ્ય જલ ઉચકી ઉઠાઈ ચોંચ, તુલસી ચાતક પીત પટ મર્ત્યો લગ્યો ન ખોંચ. એ ક્યા હે, ઇસકા મતલબ સમજો. બધિક કહેતે હૈ બહેલિયા કો, બહેલિયે ને બાણ માર દિયા, કિસકો લગા બાણ, પક્ષી કો. વો કૌન સા પક્ષી થા, વો ચાતક થા. ચાતક, ચાતક કો જબ બાણ લગા બહેલીએ કા, તો ચાતક ગંગાજી મેં ગિર ગયા. ગંગાજી કે ઉપર સે હી ઉડતે હુએ જા રહા થા, નીચે ગંગાજી કી ધાર બહ રહી. તો બધ્યો બધિક બહેલીએ ને બાણ મારા, પર્યો પુણ્ય જલ, પુણ્ય જલ પવિત્ર જલ ગંગા જલ મેં વો ગિરા, પટ સે ચોંચ અપની નીચે થી તો ઉસકો ઉપર કર દિયા, નીચે ચોંચ રહેગી તો ગંગા જલ પડ જાયેગા મુંહ મેં, તો ઉપર કર દિયા કે ગંગા જલ અગર પડ જાયેગા મેરે મુખ મેં તો મેરા ધર્મ ભ્રષ્ટ હો જાયેગા. ગંગા જલ સે ધર્મ ભ્રષ્ટ હો જાયેગા, યે વાત સમજ મેં નહીં આ રહી. કૈસા ધર્મ હૈ જો ગંગા જલ સે ભ્રષ્ટ હો જાયેગા, કૌન સા ધર્મ હૈ. તો ચાતક કા જિસકો પપીહા કહેતે, પીઉ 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 રટતા રહેતા હૈ. ચાતક કા ધર્મ ક્યા હૈ, સ્વભાવ ક્યા હૈ? ચાતક કા સ્વભાવ હૈ વો સ્વાતિ નક્ષત્ર મેં જબ સૂર્ય રહેતે હૈ ઉસ સમય વર્ષા કી બૂંદે અગર ઉસે મિલ ગઈ તો પી લેતા હૈ, નહીં તો પીઉ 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 ચિલ્લાતા રહેતા હૈ. તો ગંગા જલ અગર પડ જાયેગા મુંહ મેં તો સ્વાતિ નક્ષત્ર કે હી જલ પીને કા જો મેરા વ્રત હૈ વહ વ્રત ભંગ હો જાયેગા, ધર્મ ભ્રષ્ટ હો જાયેગા. ઇસલિયે ચોંચ ઉપર ઉઠા લિયા, તુલસી ચાતક પીત પટ,
तुलसीदास जी कहते हैं कि चातक की जो अनन्यता रूपिणी पीताम्बरी है, जो अनन्यता का, अनन्यता बोले तो किसी दूसरे के लिए न मेरा मन है, न मेरा तन है, न मेरी इंद्रियां हैं, न मेरा चिंतन है, किसके लिए है, जिसको हमने अपना इष्ट मान लिया। तो चातक यानी पपीहे का इष्ट क्या है, वह स्वाति नक्षत्र की बूंदें। वो सोचा स्वाति की बूंद के अलावा अगर कोई दूसरी बूंद मेरे मुंह में पड़ी तो मेरा धर्म भ्रष्ट हो जाएगा, इसलिए आप सभी भक्त लोग भी समझें कि जेहतन दियो ताहि बिसरायो ऐसो नमक हरामी। जिसने हमें शरीर दिया, भगवान ने ही मनुष्य का शरीर दिया, सृष्टि के आदि में महाप्रलय के समय जल ही जल सर्वत्र था, उस समय आसीदिदं तमोद्भूतम अप्रज्ञातम लक्षणम अप्रतर्क्यमिवाग्गीयम्। मनुस्मृति में मनु महाराज इस बात को कहते हैं। तो महाप्रलय के समय कुछ सूझ नहीं रहा था, जब किसी को सूझेगा कब, जब दिमाग होगा तब न सूझेगा, दिमाग होगा कब, जब सिर होगा माथा होगा तब न दिमाग होगा, माथा होगा कब, मत्था होगा कब, सिर होगा कब, जब शरीर मिलेगा तब न सिर होगा, शरीर ही नहीं रहेगा तो सिर कहाँ से हो जाएगा। महाप्रलय के समय जीव मात्र जब रहता है, जीव ही जीव, वो बेचारा क्या कर सकता है, केवल बिजली के करंट से आप क्या कर लेंगे, बल्ब न हो, ट्यूबलाइट न हो, माइक न हो, एयर कंडीशन न हो, फ्रिज न हो, रूम हीटर न हो, अगर ये सब चीज़ें नहीं होंगी तो आखिर करंट से अकेले क्या कर लेंगे आप। नेटवर्किंग कंपनी है, नेटवर्क सब जगह है, चाहे एयरटेल हो, चाहे BSNL हो, चाहे वोडाफोन हो, चाहे रिलायंस हो, चाहे जियो, नेटवर्किंग है ना, उसका फायदा आपको कब मिलेगा, जब मोबाइल होगा तभी ना आप फायदा लेंगे। मोबाइल ने कह देते हैं कि हाँ नंबर लगाओ, पीके फिल्म में मैंने देखा, क्या बेवकूफ़ी, सर्व जगह व्यापक है, सर्वत्र व्यापक है, मंदिर में फोकट में पंडागिरी करने के लिए बैठा रखा है, कमेंट किया ना, समझ में नहीं आया उसको, समझाना भी तो चाहिए। मैंने अपने फेसबुक में अपडेट किया है, इनका सबका जवाब, रॉन्ग नंबर वन, रॉन्ग नंबर टू, रॉन्ग नंबर थ्री का राइट नंबर वन, राइट नंबर टू, राइट नंबर थ्री, जितना है सब हमारे फेसबुक अकाउंट में आप जाइए, पब्लिक के लिए, खाली फ्रेंड के लिए नहीं, सारा जवाब दिया है, मुंहतोड़ जवाब। सुब्रह्मण्यम स्वामी जी ने पूरी फिल्म का जवाब तैयार करवाया है और उसको मैंने अपने फेसबुक में अपलोड किया, इन सब चीज़ों का। अब आपको फ़ोन लगाना है किसी को तो ऐसे आसमान में 4, 5, 6 डायल करेंगे तो फ़ोन लगेगा, हैं, वेब्स तो यहाँ भी है,
एयरटेल की है, वोडाफोन की है, रिलायंस की, वेब्स तो है ना यहाँ पर, तरंगे तो हैं, लेकिन बिना मोबाइल के नहीं लगा पाएंगे। वैसे बिना भगवान के मंदिर में भगवान के सामने बैठे मन एकाग्र नहीं कर पाएंगे, रूप का, स्वरूप का, ना कान मुंह सुंदरता का अनुसंधान नहीं कर पाएंगे। वैसे ही केवल जीवात्मा रहे तो ना उसको मिठास का पता चलेगा, ना उसको खटास का पता चलेगा, ओक्ष दोनों से रहित। भोग भोगने के लिए तो शरीर चाहिए, इसलिए वेदों ने जब भगवान की स्तुति की तो उन्होंने कहा अचिद विशेषितां प्रलय सीमनि संसरतः करण कलेवरैर् घटयितुं दयामानमना दयामानमना। परब्रह्म परमात्मा भगवान महाप्रलय की स्थिति में जीवों को जब देखते हैं कि शरीर नहीं है, इंद्रियां नहीं है, न ये भोग भोगने लायक हैं, न मोक्ष के उपाय करने लायक ही हैं, भोग मोक्ष शून्य हैं, कैसे ये बेचारे भोग या मोक्ष की दिशा में जा पावेंगे। इसलिए भोग भोगने के लिए या मोक्ष सिद्ध करने के लिए उनको शरीर दिया, जीभ दिया, मुख दिया, आँख दिया, नाक दिया, कान दिया, शरीर के साथ साथ इंद्रियां भी, करण मणि इंद्रियां, कलेवर मणि शरीर, करण कलेवर ईर घटाई तुम दयामान। दया आ गई भगवान को कि बेचारे कुछ नहीं कर सकते हैं, तो ये कुछ कर सकें इसके लिए इनको शरीर देना चाहिए। तब भगवान ने करुणा करके शरीर दिया, जिनके जैसे जैसे कर्म हैं वैसे शरीर दिए, बहुत करुणा आई तो उनके कर्मों के अनुसार मनुष्य का शरीर दिया। और मनुष्य का शरीर जब दिया, परम करुणा करके भगवान ने मनुष्य का शरीर दिया। गोस्वामी जी कहते हैं, क्या कहते हैं, कब हूँ कि करी करुणा नर दे, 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 दे तईश बिन हेत सनेही, दे तईश दे तईश बिन हेत सने, दे सने बिना हेतु के सने, बिना कारण के करुणा करने वाले, अकारण करुणा वरुणालय, वरुणालय कहते समुद्र को, बिना कारण के करुणा सागर हैं भगवान। भगवान करुणा के सागर हैं, कृपा के सागर हैं, और उनकी कृपा के एक बूंद के प्यासे हम, एक बूंद करुणा की अगर मिल गई तो मेरा कल्याण हो जाएगा।
कहते हैं ना भगवान से, भगवान दया के सागर हो, कृपा के सागर हो, तेरी एक बूंद के प्यासे हम आपके, एक बूंद के प्यासे, एक ही बूंद में काम हो जाएगा हमारा, ज्यादा जरूरत नहीं। करुणा, भगवान की करुणा के बल पर मुझे ये शरीर मिला है। और कैसी करुणा है? अकारण करुणा, बिना किसी कारण के करुणा करने वाले। ये नहीं कि आप इतना भजन करो, इतना पूजन करो, इतनी तपस्या करो तब करुणा करेंगे। क्या करोगे तुम? तपस्या करोगे, भजन करोगे, पूजन करोगे, तो उसमें कौन सा एहसान कर दोगे जिसके बल पर भगवान तुम्हारे ऊपर करुणा कर देंगे? अरे भजन करोगे, माला झोरी में हाथ डाल करके माला घटकाओगे, तो माला किसकी जप रहे हो तुम? किसकी माला जप रहे हो? तुलसी की या कमलाक्ष की या रुद्राक्ष की? कुछ भी सब, वो तुलसी तुम पैदा किए, तुलसी का वृक्ष तुमने बनाया, तुलसी का बीज तुमने बनाया, जिस जमीन में तुम पैदा कर रहे हो वो जमीन तुम्हारी बनाई हुई है। किसकी बनाई हुई? जिन हाथों से तुम तुलसी वृक्ष पौधा कुछ लगा रहे हो वो तुम्हारे से बनाए हुए हाथ हैं, तुम्हारे से बनाया हुआ शरीर है, हैं? उस परमात्मा की इस सृष्टि में परमात्मा द्वारा विरचित पदार्थों के माध्यम से परमात्मा की कृपा से प्राप्त शरीर से हम परमात्मा की पूजा करते, सेवा करते, इसमें हमारा अभिमान क्या है? व्यर्थ का अभिमान करते हैं ना, जब मेरा शरीर ही नहीं है, मैंने किया, मैंने भजन जपा, मैं इतना पाठ किया, मैं इतना स्तोत्र का जप किया, मैं इतनी संख्या में जप किया, यह अनावश्यक अभिमान। जब ये शरीर ही मुझे मेरे इच्छा से नहीं मिला, तो जिसकी इच्छा से मुझे ये शरीर मिला उसका चिंतन करना ही ना मेरी अनन्यता होनी चाहिए, मेरी एक निष्ठा होनी चाहिए, मेरी कट्टरता होनी चाहिए कि जिन्होंने हमें कृपा करके ये शरीर दिया उन्हीं के लिए यह शरीर समर्पण करना है। विचित्रादेह संपत्ति ईश्वराय निवेदितुम पूर्वमेव कृता ब्रह्मन् हस्तपादादि संयुता। ये विचित्र शरीर जो है ये विचित्र संपत्ति है, शरीर की संपत्ति विचित्र संपत्ति है, क्योंकि दुनिया की सारी संपत्ति इसी संपत्ति की हिफाजत में खप जाती है। क्या समझे? दुनिया की सारी संपत्ति, सोना चांदी एफडीआर म्यूचुअल फंड तक, सब इसी शरीर की इसी विचित्र संपत्ति की सुरक्षा में खप जाती। विचित्रा देह संपत्ति ईश्वराय निवेदितुम। विचित्र जो शरीर की संपत्ति है वो भगवान के चरणों में समर्पित करने के लिए है, तो ऐसी निष्ठा से हम भगवान के चरणों में समर्पित करें, ऐसी निष्ठा हो कि भगवान के अलावा कोई नहीं है भैया मेरा मालिक, मेरे मालिक हैं तो भगवान हैं। ये जो एकांत निष्ठा है, जो अनन्य निष्ठा है, इसका पालन करना जैसे चातक पक्षी स्वाति की बूंद के अलावा मेरे लिए कोई दूसरी बूंद नहीं है, भले ही वो गंगा जल ही क्यों ना हो, इसलिए चोंच ऊपर उठा लिया पट्ठा कि कहीं गंगा जल मुँह में न चला जाए। गंगा जल अगर मुँह में चला जाएगा तो स्वाति के अलावा दूसरी कोई बूंद मुँह में चली गई, मेरा धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। ये अनन्य निष्ठा,
अपने इष्ट के प्रति जिसकी रहती है वही चातक की तरह भक्ति करने वाला, और वह इंद्र से मांगता भी नहीं है, मर जाएगा प्यासा लेकिन यह नहीं कहेगा कि पानी बरसाओ पानी बरसाओ पानी बरसाओ स्वाति नक्षत्र में। क्यों इंद्र से क्यों कहें, क्या जरूरत है हमको इंद्र से कहने की? अरे हमें स्वाति की बूंद के लिए मर भी जाना पड़े स्वाति की बूंद की कामना से, मरना भी पड़ जाए तो मुझे कबूल है। पिपासितो वा म्रियते याचते न पुरंदर, एक एव खगोमानी चिरम जीवति चातक। एक पक्षी है, स्वाभिमानी पक्षी है, चिरकाल तक जिंदा रहता है, प्यासा मर जाएगा लेकिन इंद्र से भी नहीं मांगेगा कि स्वाति नक्षत्र में बारिश कर दो। इसलिए ऐसी अनन्य निष्ठा होनी चाहिए अपने इष्ट के प्रति, अपने स्वामी के प्रति। इसलिए बेचारा वो उचक गया और चोंच ऊपर उठा दिया कि कहीं गंगा जल पड़ के हमें भ्रष्ट न कर दे, मुंह में गंगा जल पड़ जाएगा तो स्वाति नक्षत्र में बरसी हुई बूंदें जो हमारे लिए व्रत हैं वही बूंद मैं पीऊंगा, वही जल पीऊंगा, ये जो मेरा व्रत है। वह व्रत भंग नहीं होने देता है, तो व्रत भंग हो जाना ही खोंच लग जाना है। खोंच लग जाता है ना कपड़े में, फट जाता है, जाते जाते खोंच लग गया, जा तो रहे थे खोंच लग गया, खोचकर कहते हैं, खोंच कहते हैं। तुलसीदास जी कहते हैं, तुलसी चातक पीत पट मृत्यु लग्यो न खोच, मरते मरते भी खोच नहीं लगा, बध्यो बधिक। बहेली ने मार दिया बाण, पर्यो पुण्य जल, बध्यो बधिक पर्यो पुण्य जल, उचक उठाई चोंच। आप एरोप्लेन मोड में कीजिए, जब आपके ही हॉटस्पॉट से चल रहा है तो एरोप्लेन मोड में डालिए मोबाइल, बार बार डिस्टर्ब नहीं होगा भक्त लोगों को। बोले भक्तवत्सल भगवान की, मुझे टेक्नोलॉजी भी बतानी पड़ती है प्रवचन में अपने कि किस तरह कैसा काम होगा, किस माध्यम से। ये युग ऐसा है कि आप लाख न्याय व्याकरण वेदांत मीमांसा पढ़ लीजिए, 18 पुराण 60 स्मृतियां 18 उपपुराण 18 औपपुराण, लेकिन अगर आप इस युग में कंप्यूटर या मोबाइल के बारे में नहीं जानते हैं तो आज के लड़के आपको निरक्षर भट्टाचार्य समझेंगे, निरक्षर भट्टाचार्य समझे। कितने भी बड़े पंडित आप बने हैं, बने इतने नहीं, वो होटिंग कर लेंगे आपकी, मजाक उड़ा लेंगे हंस करके। इसलिए बस कब कहाँ क्या करना है कैसे करना है, परमात्मा के संकल्प के बिना कोई कुछ नहीं कर सकता। हमें मालूम है, इन्हें मालूम है, सबको मालूम है, लेकिन भगवत संकल्प जब होगा कि अब ये काम हो, तो छोटी सी चीज़ें सब जानते हैं, लेकिन भगवत संकल्प से सारी सृष्टि है। भगवान की इच्छा से सूर्योदय होता है ठीक समय पर,
भगवान के आदेश से सूर्यास्त होता है ठीक समय से, भगवान के भय से हवा वायु पवन देवता अपना काम करते हैं। भीषास्माद् वातः पवते भीषो उदेति सूर्यः भीषादिन्द्रस्तथाग्निश्च। भगवान के भय से देवराज इंद्र और ज्वलनशील अग्नि, भीषादिंद्रस्तथाग्निश्च और बात तो जाने दो, मृत्युर्धावती पंचामा, मृत्यु ये पांचों कौन? वायु, भीषास्माद् वातः पवते वायु, जो हवा चल रही है भगवान के नियंत्रण से चल रही है। भीषो उदेति सूर्य, जो सूर्योदय हो रहा है भगवान के निर्देश आज्ञा से हो रहा है। भय नहीं रहेगा तो आपकी आज्ञा का पालन नहीं करेगा वो, बिना भय के आज्ञा का पालन होता है कभी? इतने बजे सूर्योदय है, पंचांग में छप गया, उतने बजे ही सूर्योदय होगा, इधर से उधर नहीं होगा, ये आदेश किसका? भगवान का। बोले आप वैष्णव हैं इसलिए आप कहते हैं? अरे हम वैष्णव हैं इसलिए नहीं कहते हैं। जो वैष्णव नहीं है शैव हैं शाक्त हैं सौर हैं गणपति के भक्त गणपत्य हैं जितने हैं सब कहते हैं यही। क्या कहते हैं? यही कहते हैं, तुम अतिरुद्र यज्ञ करते हो चाहे लक्ष चंडी यज्ञ करते हो चाहे सूर्य यज्ञ करते हो, कोई भी यज्ञ करो लेकिन यज्ञ करने के पहले जब तुम पवित्र होना चाहोगे तो क्या मंत्र पढ़ोगे? यस्मरेत पुंडरीकाक्षम सबाह्याभ्यंतर शुचि, ये मंत्र पढ़ते हो ना, ओम अपवित्र अपवित्र होवा। लोग ज्यादा शुद्ध बोलने के चक्कर में ओम अपवित्रो पवित्रो होवा, अपवित्र पवित्रो होवा, तो पवित्रो होवा है तो अपवित्र वाला भी अपवित्रो कर देंगे तब तो गड़बड़ा जाएगा, फिर अपवित्रो पवित्रो होवा दो बार अपवित्र आ जाएगा, इसलिए अपवित्र पवित्रो होवा, चाहे अपवित्र हो और चाहे पवित्र, किसी भी अवस्था में हो अपवित्र हो चाहे पवित्र, मतलब नहाया हो चाहे ना नहाया हो, पवित्र माने नहाया धोया, अपवित्र माने बिना नहाया धोया। जो नहाए चाहे ना नहाए वह भी, मतलब स्नान न करने वाला भी जो अपवित्र है वह भी पुंडरीकाक्ष, पुंडरीक बाहर से तो पवित्र होता ही है भीतर से भी पवित्र हो जाता है। बाहर से पवित्र तो आप हो गए नहा धो करके आ गए, लेकिन कैसे नहाए? कहेंगे महाराज जी हम छू लें आपको, हम नहा धो करके आए हैं। अरे भाई छूने की बात नहीं है यहाँ, यहाँ प्रश्न यह है कि आप नहाए किस तरह से हैं? तौलिया लटकी हुई है बाथरूम में, आप फब्बारा चला लिए नहा लिए उसी तौलिया से देह पोंछ लिए, रोज तौलिया धो के सुखाते तो हो नहीं तुम? मोटी तौलिया रोएदार तौलिया, जाने दो कोई बात नहीं, बाथरूम में जाने के समय कहीं अपने कपड़े लत्ते ले जाते हैं ना कि भाई पहनेंगे तो ले जाएं, चड्डी गंजी तो ले जाएंगे ना, बनियान धो कपड़ा तो ले ही जाएंगे, बाद में भरे ड्रेसिंग टेबल के सामने आकर के करें,
लेकिन तो जब अभी आप पहले फ्रेश होते हैं जगते जगते, कुछ पिए खाए, शास्त्रार्थ महारथी माधवाचार्य स्वामी जी ने लिखा है कि प्रातः काले समुत्थाय लाला क्लिन्न मुखापमान टीम काफीम बिस्कुटम केकम सेवये नित्यमेव ही। सवेरे सवेरे जग करके लाला क्लिन्न माने लार अभी मुँह में की मुँह में है, और चाय काफी बिस्किट केक रस्क तरह तरह की चीज़ें अपना खा रहे हैं, और क्या करेंगे। अब पुनः शैत, ये सब टुडे स्मृति में धर्म लिखा है, कलयुग का धर्म टुडे स्मृति उन्होंने बनाई थी मनुस्मृति के पैटर्न पर, उसका नाम था टुडे स्मृति। उस टुडे स्मृति में जैसे है ना, एकदा नेमिषारण्ये ऋषयः शौनकादयः पप्रच्छुर्मुनयः सर्वे सूतं पौराणिकं। एक बार नेमिषारण्य में सूत जी से शौनक आदि ऋषि मुनि पूछते भय, तो एकदा यहाँ टुडे स्मृति में क्या लिखते हैं, एकदा चेयरासीनम टुडे धर्म विदाम्बरम। एक बार चेयर पर बैठे हुए, चेयरासीन चेयर पर आसीन, टुडे धर्म विदाम्बरम, टुडे धर्म को जानने वालों में जो श्रेष्ठ हैं, टुडे धर्म माने आज का धर्म, अप टू डेट धर्म, टुडे धर्म विदाम्बरम, उसको जो आज के नवीनतम धर्म को जानने वाले हैं उनको क्या कहते हैं, महर्षिम फैशनाचार्यम है? महर्षि फैशनाचार्य के पास जेंटिल मैना समभ्ययु, जेंटिल मैन पहुंच गए। तो पहले ऋषि मुनियों की सन्निधि में, महर्षि की सन्निधि में जब जाते हैं तो समित पाणी श्रोत्रियम ब्रह्मनिष्ठम, समित माने समिधा, लकड़ी हाथ में लेकर जाते थे गुरु की सन्निधि, समिधा हाथ में लेकर जाते थे। तो यहाँ समिधा नहीं लेकर के जा रहे हैं, यहाँ सिगार हाथ में जला हुआ उनके सुशोभित है, सम्यग हुत सिगारास्ते आगे कहते हैं। इतना ही नहीं, बहुत ही सुंदर ढंग से वर्णन करते हुए लिखते हैं कि सम्यग हुत सिगारास्ते, सिगार अच्छी तरह से जला लिया है, और सब उठा बूट के साथ हैट पाणया, हैट हाथ में लिए हुए। कोई जाता है जब किसी के पास तो स्कूटर उतारेगा, हैट हाथ में लेगा जाते हुए, हैट पाणया, हैट है हाथ में पानी में जिसके, सबूटा हैट पाणया, गुड मॉर्निंग इति प्रोक्त्वा, गुड मॉर्निंग ऐसा बोल करके प्रश्नान पप्रच्छ सादरम, प्रश्न किया, क्या किया, भवांस टुडे धर्म विदाम वरिष्ठो न्यू फैशनागाध समुद्र मंथ रिफार्मराणाम धुरी कीर्तनीयो नो ब्रोहि सर्वम कलि धर्म तत्वम। आप तो इस युग के धर्म को जानने वाले हैं, रिफार्मर्स जो हैं उनमें आप सीनियर रिफार्मर हैं, हैं रिफार्मराणाम धुर कीर्तनीयो, हमें कलयुग के धर्म का तत्व क्या है बोलिए,
बोले ये तो ध्यान से सुन लो। बोले क्या है? बोले ब्राह्मण क्षत्रिय विश्रुद्राह वर्णाह ये पोपकल्पिताः। ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र ये चार वर्ण हैं, चार जातियां हैं, चार वर्ण हैं। तो वर्ण और जात, तो वर्ण जो हैं ये चार हैं, ये सो कपोल कल्पित हैं। क्या हैं? पोप कल्पिता, ये सब कपोल कल्पित हैं। बोले तो रियल क्या है? बोले नेचुरल अगर कोई है तो दो ही वर्ण है, वर्णों द्वौ श्वेत श्यामौ च नेचुरल परिकीर्तितौ, यो रूपे लभ्यते श्वेतः इंडिया दिशु श्यामक। दो ही वर्ण है, एक गोरा एक काला, यूरोप कंट्रीज में गोरा और भारत आदि देशों में काला, ये दो ही हैं। ये चार का लफड़ा छोड़ो, दो में रहो। और इस जमाने में और अप टू डेट जो हो गए वो कहे दो भी क्या, एक ही वर्ण है, काट करके खून निकाल करके देख इस खून का क्या रंग। और दूसरे के भी खून को काट करके कहा क्या रंग है? बोलते हैं ना, खून सबके खून का रंग एक है, लाल रंग है। ये नहीं जान रहे हैं कि सबके खून में अलग अलग ब्लड काउंटिंग है, अलग अलग ग्रुप्स हैं। देखने में लाल रंग लग रहा है लेकिन सब में अलग अलग है विशेषता। इसलिए वही मैं आपको बतला रहा था कि नवीन युग में नवीनतम धर्म इस समय आज का जो सिद्धांत है, आज का जो धर्म है, वो सबसे बड़ा धर्म क्या है? आज इस युग का सबसे महत्वपूर्ण धर्म अगर है तो प्रचार है। बस जितनी पब्लिसिटी हो, जितना एडवर्टीजमेंट हो, प्रचार हो। किस चीज का प्रचार है? मैं आज ऐसे ही न्यूज़ देख रहा था, न्यूज़ देखते जबरदस्ती ही आँख के सामने विज्ञापन ला देते हैं ना, उसी से पैसे कमाई होती है। तो उसी में स्वाद चख रही थी, एक दिखा रही थी क्या टेस्टी है क्या है, मसाला रखी थी, उस मसाला को निकाला, कटोरी कढ़ाही रखी थी, कढ़ाही से कुछ माल निकाला, हाथ में लगाया, चाट लिया जीभ से, ऐसे चाट लिया, चाट करके और फिर पैकेट मसाले का बाएं हाथ में लिया था, फिर उसको ऐसे उसमें डाला, डाल करके वही चाटा उसी हाथ से, जूठा काटा कोई विचार नहीं हो तो जीभ से चाटा, जीभ से चाट लिया, उसी से पैकेट छू रही है, उसी से कढ़ाई छू रही है, हाथ वहाँ धोने की ज़रूरत नहीं है। तो विज्ञापन में जब इसी तरह से देखेंगे तो आप क्या करेंगे? आप भी उसी तरह करेंगे, जूठा ही काम रहेगा सब आपका, सब जूठा ही काम है, साफ कहीं मिलता ही नहीं है। एक गिलास के ऊपर कुल्ला कर दीजिए एक घूंट पानी, कहीं भी कुल्ला करो और गिलास पर छींटा पड़ जाए वहाँ से रिफ्लेक्ट हो करके टकरा के, तो कहेंगे ना गिलास जूठा हो गया। और बास बेसिन में ब्रश करेंगे, मुंह धोएंगे, छर छर कुल्ला करेंगे, उसको रिफ्लेक्ट हो करके उस टोटी के ऊपर आएगा और जा करके बड़े प्रेम से हाथ धो करके आ जाओ, वही बास बेसिन में हाथ धो के आ गए, बड़ा शुद्ध हो गया। शुद्ध क्या हो गया तुम्हारी? वही जूठा है सब, बास बेसिन जूठी है, नल की टोटी जूठी है,
उससे अच्छा तो जिसमें स्नान करते हो या किचन वाली टोटी में धोकर के आ जाओ, जहाँ जूठा कांठा। आजकल तो किचन वाली बेसिन में भी जूठे रखते चले जाते हैं। यदि जूठा किचन की बेसिन में रखोगे तो सब जूठे रहेगा। चीनी मिट्टी के बर्तनों को अगर स्टेनलेस स्टील पीतल तांबा आदि के बर्तनों के बीच में रखोगे तो चीनी मिट्टी के बर्तन का स्पर्श करते ही ये सारे बर्तन जूठे हो जाएंगे। अरे भाई, मिट्टी के कुल्हड़ में अपने पानी पिया, दूध पिया, कुल्हड़ जूठा हो गया। अरे जब हमारी मिट्टी में जूठा हो गया, चीनी मिट्टी कोई सोना है? हैं? अरे मिट्टी तो मिट्टी, सेरेमिक कप प्लेट। शुद्धि क्या है? जब हड्डी के चूरे से ही कोट किया गया है, उसमें बोन चाइना, वो भी यहाँ का नहीं, यहाँ की हड्डी भी नहीं, ये भी नहीं कि हाँ इस देश की हड्डी हो, बोन चाइना। ऐसे कप, ऐसी प्लेट, बड़े ठाट के साथ स्टेटस सिंबल है ना, क्या बोलते हैं, स्टेटस सिंबल है। स्टेटस सिंबल मेंटेन करने के लिए हम हाई फाई। इसी चक्कर में परेशान है। यही टुडे धर्म है, विज्ञापन ज्यादा से ज्यादा। हम केवल इसलिए आपको बता रहे हैं, हमें ये ज्ञान होना चाहिए कि हम शुद्ध हैं। कैसे शुद्ध हैं? पहले फ्रेश हो गए, लैट्रिन कर लिए जा करके, अब सोच लिया वही चड्ढी वही गंजी पहने हुए हैं, हाथ मट्टी कर लिए, बोले शुद्ध हो गए। इतने में ही आप नहाकर पहनने वाली गंजी और अंडरवियर जा करके ले लिए, नहाने के बाद देह पोछने के लिए तौलिया भी उसी दशा में ले लिए, झाड़ा फिर के आए हो, लैट्रिन करके आए हो, शौच करके आए हो, टॉयलेट से आए हो, अशुद्ध ही हो, और उसी अशुद्ध अवस्था में तुमने तौलिया भी ले लिया, चड्ढी भी ले लिया, गंजी भी ले लिया, ले जा करके बाथरूम में खूंटी पर टांगा, और उसके बाद नहाए और उसी अशुद्ध कपड़े से फिर शरीर पोंछ लिए, वही अशुद्ध चड्ढी, वही अशुद्ध गंजी बनियाइन आप पहन लिए। लैट्रिन करने के समय, मलमूत्र त्यागते समय अशुद्ध हुआ शरीर आपका। और उसी तरह इतना ही नहीं, थोड़ी थोड़ी चीजें हैं जिनको हम सावधानी पूर्वक करें तो हम शुद्ध रह सकते हैं। केवल हमें समझना होगा, हम सावधानी पूर्वक करें, हमें समझना होगा, थोड़ा सा ध्यान देना है, ज़्यादा नहीं। व्यवस्था तो है ही आपके पास, सारी सुविधाएं हैं, सारी व्यवस्थाएं। आजकल तो नल की टोंटी भी छूने की ज़रूरत नहीं है, मैग्नेटिक सेंसर लगा हुआ है, नीचे हाथ किए और पानी टप से आ गया, नीचे हाथ किए। आजकल तो हाथ मिट्टी करने के लिए लिक्विड फॉर्म में डिटॉल वगैरह और सोप वगैरह, हैंड वाश वगैरह जो आ रहे हैं, वो भी उसी तरह सेंसर में आ रहे हैं। ऐसे हाथ के छप से अपने आप आ जाएगा लिक्विड सोप, छूने की जरूरत ही नहीं, साफ किए। ध्यान देना है, ये अच्छी चीजें हैं। इस युग की अच्छाई की बात बता रहा हूं कि इस युग में कुछ शुद्धता के मामले में अच्छाइयां भी ऐसी हैं कि जिससे छुटकारा मिल जाए। नहीं तो पुराने जमाने में खेत में शौच करने जाते थे लोटा लेकर के, आज न दरवाजा बंद, बीमारी बंद। लेकिन एक जमाना था जहां बाहर जाते घूमते वहां शुद्धि कैसे करते थे, तो वहां मिट्टी से करने की विधि थी। ढेला उठाते थे, मिट्टी उठाते थे, पहले अपने लगे हुए मल को उस ढेला से पोंछते थे, हाथ में स्पर्श नहीं होने पाता था, और उसके बाद जल लेकर के और फिर शुद्धि करते थे। तीन बार हाथ मिट्टी जैसे लगाते हैं वहाँ, तीन बार मल मार्ग में शुद्धि करते थे, एक बार मूत्र मार्ग की शुद्धि करते थे मिट्टी से,
ये शरीर में एनर्जी मिलती थी उससे, क्योंकि ये शरीरवा मिट्टी का ही बना हुआ है ना। जब आपके शरीर से मल निकला, मूत्र निकला, तो मल मूत्र में भी तो शक्ति है, मल में तो बल है। अगर भरोसा न हो तो जुलाब लेकर के देख लो, सुबह से शाम तक में पता चल जाएगा, उठना बैठना मुश्किल हो जाएगा। 10 बार अगर लैट्रिन हो लिए, फ्रेश हो लिए, शौच गए, हैं, बोलो भाई। इसलिए कहते हैं ना सीधी सीधी बात, मलायत्तम तु जीवनम वीर्यायत्तम बलम पुंसाम मलायत्तम तु जीवनम। आयुर्वेद शास्त्र कहता है कि बल वीर्य के बल पर है शरीर में, और जीवन मल के बल पर है। और मल अगर निकल गया तो सब बल समाप्त हो गया। महामल मरते समय जब निकलता है, ज्यूतिया जिसको कहते हैं, ज्यूतिया माने माँ के गर्भ की दशा में जो मल पेट में बना था, गर्भ की दशा में बच्चा जब गर्भ में था उस समय भी तो माँ के हृदय से लगी हुई पाइपलाइन उसकी नाभि से लगी हुई थी, जिससे उसको आहार मिल रहा था। यही तो कर्दम ऋषि के पुत्र कपिल मुनि अपनी माँ देवहूति को 3rd स्कंध के अंदर बतलाते हैं, 30, 32, 32, 31 मतलब 32, 33, 30, 31 इतने में आगे आगे क्रमशः, लेकिन 30वें और 31वें में यह अनुभव करते हैं और बतलाते हैं कि मनुष्य का शरीर कैसे प्राप्त होता है। मनुष्य शरीर प्राप्त होने की पद्धति बतलाते हैं, तो वहाँ पर बतलाते हैं कि माँ के हृदय के पास से गई हुई जो पाइपलाइन है वो नाभि से जुड़ी हुई है बच्चे के, और उसी से माँ के द्वारा खाया पिया गया जो सामान है उसका रस उस बालक के शरीर का पोषण करने के लिए जाता है। समझ रहे हो ना? आज भी जब ऊंट फटता है ठंडी के दिनों में तो माँ कहती है, बेटा नाभि में 2 बूंद तेल रात को सोते समय डाल के मालिश कर लो। नाभि में तेल डाल करके मालिश कर लेंगे तो सवेरे ओंठ, नाभि से ओंठ का संबंध, रस का संबंध, जीभ का संबंध, वह हमारा जो विज्ञान है उस विज्ञान को हम समझें तब न। लेकिन हम समझना ही नहीं चाहते। बचपन में कॉन्वेंट कल्चर में पढ़ाई करके बच्चों को ऐसा निकालना चाहते हैं कि पेटवे से अंग्रेजी बोलते हुए पैदा हो जाए लड़का, गर्भस आधा बुद्धिबल, मतलब हमारे दिमाग की आधी शक्ति जो है वो तो भाषा को के चक्कर में बर्बाद हो जाती। अरे भाई, चाहे हिंदी में कहो पानी ले आओ, चाहे अंग्रेजी में कहो पानी ले आओ, पानी दे दो, अरे पानी दे दो कह दूं सीधे, पानी दे दो कह दूं तो पानी मिल जाएगा। हम स्टैंडर्ड अपना मेंटेन करते, गिव मी वाटर बोल दूं, सोचेंगे गिव मी वाटर, अरे भाई मल त्याग कर दिया है, शौच कर दिया है, पाखाना कर दिया है, ये सब कहने में संकोच होता है आजकल। पोटी कह दिया, पोटी पोटी कहने से लगता है कि दुर्गंध की जगह सुगंध प्रवेश कर जाती है उसमें, ऐसा कुछ शब्दों के द्वारा हो जाता है क्या? बदल बदल के शब्दों का ऐसा चक्कर है कि भाई मुझे पेशाब लगे, मैं जाऊँगा, जाते हैं थोड़ा लघु शंका करके या दीर्घ शंका करके या पेशाब करके टट्टी करके आते, लेकिन अब उसका नमो में बाथरूम रख दिए हैं, जाते हैं बाथरूम करके आते हैं, बाथरूम जाके आते हैं कह दीजिए तो
बाथरूम जाके आ रहे, बाथ माने पेशाब करना होता है कि बाथ माने टट्टी करना होता है, हैं? बाथ का मतलब क्या होता है? बाथ मतलब स्नान होता है ना, बाथरूम माने तो स्नान घर हुआ ना। लेकिन एक आदमी हमसे पूछने लगा, स्वामी जी हमको एक दवा चाहिए। हमने कहा किस चीज़ की दवा? बोले हमको रात में बार बार बाथरूम लगता है। हमने कहा बाथरूम लगता है? बाथरूम लगता है? बाथरूम तो तुम्हारे कमरे से ही लगा हुआ है, अटैच्ड बाथरूम बोलते हैं ना, अटैच्ड माने लगा हुआ, तो अटैच्ड माने लगा हुआ बाथरूम, माने बाथरूम कमरे से लगा हुआ तो अटैच्ड बाथरूम कहेंगे। वही ये भाषा ऐसी हो गई है, ऐसी भाषा बोलेंगे तो हमको क्रीमी लेयर ऊपरी स्तर वाला व्यक्ति समझा जाएगा। अरे बार बार पेशाब लगता है बोलने में क्या परेशानी है, बार बार बाथरूम लग रहा है, बाथरूम लगता है क्या होता है, ऐसे कई लोग बोलते हैं। ये भाषा है आज की, समझने की बात। मैं तो आपको ये समझा रहा हूँ कि शुद्धता यदि हम रखें जीवन में तो हमारे विचार शुद्ध होंगे। विचार जब हमारे शुद्ध होंगे तो हमारा व्यवहार शुद्ध होगा। जब हमारा व्यवहार शुद्ध होगा तो समाज शुद्ध होगा। इसलिए कहा आहार शुद्धौ सत्व शुद्धि ही, सत्व शुद्धौ ध्रुवा स्मृति ही, स्मृति लंबे सर्वग्रंथीनाम विप्रमोक्षः। जब आहार हमारा शुद्ध होगा तो सत्व, सत्व माने मन, सत्व शुद्धि माने मन की शुद्धि। जैसा खाए अन्न वैसा बने मन, पुरानी कहावत है। जैसा पिए पानी वैसी बने वाणी, जैसा करे संग वैसा चढ़े रंग, सब मालूम है आप लोगों को, याद है। इसीलिए मैं बता रहा हूँ कि आहार शुद्धौ सत्व शुद्धि, आप सब लोग जानते हैं आहार की शुद्धि से सत्व माने मन। सत्व के कई अर्थ हैं, सत्व का मतलब बल है, सत्व का मतलब मन है। आयुस्तत्व बलारोग्यम शास्त्र में बहुत अर्थ है। सत्व का मतलब सात्विकता है, सत्व का मतलब सच्चाई है, बहुत से अर्थ हैं सत्व के। इसलिए हम ये जाने कम से कम कि भाई हमें शुद्ध तो रहना चाहिए। अखबार कल्चर जो है ज़्यादा बढ़ गया, आगे कोई भी चीज़ हो अखबार फाड़े, अखबार में फाड़ करके बांध के दे दिए, अखबार में फाड़ के बांध, अखबार में तुम फाड़ के बांध के दे दिए तो तुमने झूठा अखबरवा तो थूक लगा लगा करके पढ़ते हैं ना सब। जो बेचने वाला हाकर आता है वो गिनने के लिए कई बार जब गिनता है शुरू में ही गिनते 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 यो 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 करते हुए थोड़ा भी कहीं इधर उधर न होने पावे और फिर लगा लेंगे, चाहियो लगावे चाहियो लगावे, मुंह में थूक लगा लगा कर भगवान के ऊपर ला करके रुपया चढ़ा देंगे। अरे भाई पता नहीं कितने लोगों का थूक लगा है उस रुपया में। नई नोट हो तब तो गुंजाइश नहीं है थूक लगने की, करेंसी हो न्यू करेंसी, लेकिन नहीं तो थूक लगा लगा करके गिनते हैं। इसलिए कभी भी रुपया उपया का काम एक ही बार कर लेना चाहिए, फिर दो तीन बार हाथ मटिया करके हाथ शुद्ध कर लेना चाहिए तो विचार शुद्ध होंगे, क्योंकि इन्फेक्शन आपको प्रभावित नहीं करेगा। कितना थूक लगा है रुपया में, जितने हाथों में गया, जब जब किसने गिना,
सूतक में गिना कि जातक में गिना, जनना शौच में गिना कि मरना शौच में गिना, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई कौन गिना भाई, किस हाथ से गिना, कुछ नहीं ध्यान है आपको ना। इसलिए अब ठीक है, लक्ष्मी जी हैं, प्रणाम कर लेते हैं, एक स्वरूप उनका ये भी है, चलो भाई। ये फिर लेकिन हाथ वाथ धो लेना जरूर, शुद्ध हो करके ही शयन करना चाहिए। जब भी शयन करें तो शुद्ध अवस्था में शयन करें तो योग निद्रा का आनंद मिलेगा आपको, आपकी वह नींद योग के रूप में स्वीकृत हो जाएगी। शुद्ध अवस्था में आप शयन करते समय भगवान का स्मरण करें, किन भगवान का स्मरण करें कि भगवान शेष शैया के ऊपर विराजमान है, नाभि से कमल निकला हुआ है, शयने पद्मनाभम च विवाहे च प्रजापतिम, और ब्रह्मा जी उस कमल के ऊपर विराजमान है, भगवान मस्त शयन कर रहे हैं। ऐसे स्वरूप का ध्यान किया, भगवान का जगते ही स्मरण किया, हरिर हरिर हरिरिति व्याहरे वैष्णव पुमान, ब्राह्मे मुहूर्ते संप्राप्ते निद्रां त्यक्त्वा प्रसन्न धीहि, हरिर हरिर हरिरिति व्याहरे वैष्णव पुमान। जो वैष्णव हैं वो ब्राह्म मुहूर्त में जग करके निद्रा का त्याग करके श्री हरिर हरिर हरि श्री हरि श्री हरि श्री हरि तीन बार ये जरूर कहल, बिस्तर पर लेटे ही लेटे, शुद्ध अवस्था में लेटे हैं, जैसे नींद खुली चेत हुआ उसी समय हरिर हरिर हरिरित व्याहरेत वैष्णव पुमान, श्री हरि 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 श्री हरि। सवेरे तीन बार जब श्री कहेंगे तो श्री कहते तालु में श्री का उच्चारण होगा तो तालु से मस्तिष्क में मस्तक तक शोधन हो जाएगा श्री कहते समय।